डॉक्टर ध्रुव, इंस्टाग्राम पे बहुत सारी रील्स हाईलाइट हो रही हैं कायरोप्रैक्टिस के बारे में, आपका इसके बारे में क्या ओपिनियन है? lot of them it actually gives me shivers many times। ये क्या है भाई, ये स्पाइन तुम ऐसे चटका रहे हो एंड इट्स मेकिंग hell lot of noise। मतलब स्पाइन को आप देखो ना, कि स्पाइन का एनाटॉमी देखो, उसकी क्या है, स्पाइन के बाहर मसल्स हैं, मान लिया कि दे कैन गिव नॉइज, मैंने तो कभी देखा नहीं कोई मसल को ऐसे खींचते हुए एंड इट्स मेकिंग ए नॉइज। इन प्रैक्टिकलिटी आई हैव नॉट सीन इट। अगर कहीं से नॉइज आ भी रही है तो इट मे बी अ वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर, इट कैन बी फैसेट गेटिंग डिसलोकेटेड, हो सकता है कि फ्रैक्चर हो रहा हो, डिस्क स्लिप हो गया हो। एग्जैक्टली। ऑफ लेट मैंने एक वीडियो देखी थी स्कोलियोसिस करेक्शन के लिए, नेक से चट करके आवाज आ रही है, स्पाइन को ऐसे, थोरैसिक स्पाइन को ऐसे मोबिलाइज किया एंड द पेशेंट वाज मच बेटर आफ्टर दैट। आई हैव डन अ नंबर ऑफ स्कोलियोसिस केसेस। हम ओपन करके पूरा इंसिजन लगा के हड्डी को पकड़ के जब सीधा करते हैं, even then those noises don't come। पता नहीं वो बाहर से ऐसे मैनिपुलेट करके how come those noises are being made। I'm just maybe it's some marketing gimmick or they are real content creators which we are not। लेकिन एक्चुअलिटी में I don't actually believe in all those things कि ऐसा नहीं हो सकता है। हाँ, it's an advanced science, it's an evolved science, maybe helping in many ailments but not in serious ailments like collision or। Exactly।